आप भी अपने वीडियो को एकदम हाई लेवल सेट करना चाहते हो, लेकिन उसके लिए आपको कुछ इस तरह के साउंड इफेक्ट्स की जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि इनके बिना आपका वीडियो जैसे बिना दुल्हन के शादी। ये क्या बात करता है यार। अरे हाँ, सच में। तो इन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल पर इस वाली वेबसाइट को सर्च करना है और यहाँ पर आपको ढेर सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। आप इनको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और फिर इनका यूज कर सकते हैं। वीडियो को सेव कर लेना, कभी भी काम आ सकता है।